पैकेट के अंदर में देखिए कुछ जाली बनाने का सामान है। ऐसे ये फिट होगा, एक एक करके सभी में फिट होगा और ये ऐसे यहाँ पर फिट होगा। इसको हम यहाँ पर फिट करेंगे, ऐसे नीचे में देखिए ऐसे। इस पैकेट के अंदर में स्टील का बर्तन रखने वाला स्टैंड का सारा सामान है। आज मैं आपको स्टील का बर्तन रखने वाला स्टैंड को फिटिंग करके दिखाने वाला हूं। उससे पहले इस पैकेट को अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा इसके अंदर में क्या क्या सामान निकलता है। दोस्तों, यह बर्तन रखने वाला स्टैंड फिटिंग किया हुआ भी मिलता है, लेकिन मैं बिना फिटिंग वाला लिया हूँ इसलिए क्योंकि 300-400 रुपये इसमें कम लगता है। और यदि फिटिंग किया हुआ स्टैंड लेते हैं तो 300-400 रुपया ज़्यादा लग जाता है। तो जब मैं इसको खुद से फिटिंग कर लूँगा तो मेरा 300-400 रुपया बच जाएगा। और दोस्तों, यदि आप भी इस तरह का बिना फिटिंग किया हुआ स्टैंड लेते हैं तो आप इस वीडियो को देखकर भी सीख सकते हैं बर्तन रखने वाला स्टैंड को कैसे फिटिंग किया जाता है। तो दोस्तों, आप वीडियो में बने रहिए, मैं स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाने वाला हूँ इस स्टैंड को कैसे फिटिंग किया जाता है। और दोस्तों, इस स्टैंड का जो साइज़ है 30x30 है, यानी इसका जो चौड़ाई है 30 है और इसका लंबाई भी 30 है। तो चलिए सबसे पहले मैं इसको अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ इसके अंदर में क्या क्या निकलता है। ये देखिए दोस्तों, ये है स्टैंड का सारा सामान। इस बर्तन रखने वाला स्टैंड को फिटिंग करने के लिए एक पैकेट के अंदर में नट बोल्ट भी दिया गया है। ये स्टैंड में फिटिंग होने वाला ये साइड का पट्टी है, ये 2 पट्टी साइड में लगेगा। और ये स्टैंड का ऊपर का हिस्सा है, यानी ऊपर में फिट होगा, देख लीजिए। और ये सबसे नीचे में फिट होगा, ये नीचे में फिट होने वाला पट्टी है, पतला है। और ये है 4L पट्टी, इसी L पट्टी से ये टाइट रहता है। तो चलिए सबसे पहले मैं इसको फिटिंग कर लेता हूँ। इसको फिटिंग करने के लिए ये वाला पट्टी को ज़मीन में आपको ऐसे रख लेना है। और ये जो 2 साइड वाला पट्टी है, ये साइड वाला पट्टी को इसमें यहाँ पर रखकर फिटिंग करना है। और एक चीज़ आपको बता देता हूँ, ये जो आप देखिए ये तिरछा वाला फ्रंट है, यानी ये आगे वाला पोजीशन है। और ये जो आप देख रहे हैं ये पीछे वाला पोजीशन है, ये तो दीवार में सटा हुआ रहेगा और ये आपका बाहर तरफ रहेगा। तो चलिए मैं इस दोनों साइड वाला पट्टी को जोड़ लेता हूँ। तो इसको साइड वाला पट्टी को जोड़ने के लिए ऐसे देखिए, इसको यहाँ पर रख देंगे और ये L वाला पट्टी को यहाँ रख देंगे। देखिए जगह जगह में होल किया हुआ है, हर कोना में ऐसे होल किया हुआ है ताकि नट बोल्ट के द्वारा इस फ्रेम को, इस स्टैंड को हम टाइट कर सकते हैं। और देखिए इसमें भी होल किया हुआ है L पट्टी में। तो इस L पट्टी को ऐसे हम बैठा लेंगे और यहाँ पर हम स्क्रू डाल के टाइट कर देंगे। ऐसे सभी नट बोल्ट को स्क्रू ड्राइवर की मदद से टाइट भी कर देना है। इस स्टैंड का बैक साइड में और फ्रंट साइड में, दोनों साइड में ये L लगेगा और दोनों साइड में नट बोल्ट लगेगा। तो ये देखिए स्टैंड का दोनों साइड वाला पट्टी को फिटिंग कर दिया हूँ। अब इसका बीच वाला पट्टी को फिटिंग कर लेता हूँ। ये है बीच वाला पट्टी।
ये है स्टैंड में फिटिंग होने वाला आगे का जाली। चलिए अब इस जाली को मैं फिटिंग कर लेता हूँ। इस जाली को फिटिंग करने के लिए देखिए यहाँ भी इस जाली में होल किया हुआ है। यहाँ नट बोल्ट से ये जाली टाइट होगा। देखिए यहाँ भी होल किया हुआ है और ऐसे इसका पट्टी में भी, साइड वाला पट्टी में भी होल किया हुआ है। यहाँ पर भी होल किया हुआ है। तो ऐसे आप इसको रख के फिटिंग कर सकते हैं। चलिए जहाँ जहाँ होल है सारे होल को मैं होल से होल मिलाकर इसका नट बोल्ट लगा देता हूँ। सबसे पहले मैं बीच वाला ही स्क्रू को टाइट करता हूँ। इस पैकेट के अंदर में देखिए कुछ जाली बनाने का सामान है। ये पाइप है, जाली बनेगा इससे। इसमें देखिए इसमें भी होल है। इस होल में ऐसे ये फिट होगा। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। ऐसे ये फिट होगा, एक एक करके सभी में फिट होगा और ये ऐसे यहाँ पर फिट होगा। तो चलिए अब मैं इस सारे सामान को फिट कर लेता हूँ। तो इसको फिटिंग करने के लिए देखिए यहाँ नीचे में ये जो है ना, ये होल वाला, इसको हम यहाँ पर फिट करेंगे। ऐसे नीचे में देखिए ऐसे। इधर इसको लगेगा। तो देखिए अब जाली फिटिंग हो गया है। ये देखिए जाली बन गया है। अब ये दोनों को लगा देता हूँ। ये दोनों इसी जगह में लगेगा। दिखाना
अब यहाँ पर और एक जाली सेट होगा, ये वाला जाली सेट होगा यहाँ पर। अब ये वाला जाली को फिट करना है, ये वाला जाली यहाँ पर फिट होगा। और एक जाली बचा है, ये जाली यहाँ पर फिट होगा। इसको अब फिट करना है। जितने सारे नट बोल्ट लगाए हैं ना, सभी नट बोल्ट को टाइट भी कर देना है। ये स्टैंड के बैक साइड में लगेगा, यहाँ पर रहेगा ये वाला। इसका पट्टी में देखिए यहाँ पर कुछ होल है, यहाँ पर हुक लगेगा, ये वाला हुक लगेगा। ये यहाँ पर लगेगा। तो दोस्तों ये बर्तन रखने वाला वॉल रैक स्टैंड फिटिंग हो गया है। ये वॉल रैक स्टैंड है, इसको आप किचन में ऐसे वॉल के ऊपर टांग के रख सकते हैं। मान के चलिए ये वॉल है, तो आप यहाँ पर ऐसे इसको, यहाँ आपका किल रहेगा, किल के द्वारा ये टंगा हुआ रहेगा। ये किचन में रखने वाला वॉल रैक स्टैंड है। तो दोस्तों वीडियो यदि आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, और यदि आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए।